बिना बिजली से चलने वाला फ्रिज ये देता है फ्रिज से भी ठंडा और आरओ से भी ज्यादा शुद्ध पानी। तपती धूप और बिजली की किल्लत के चलते मिट्टी के घड़ों की डिमांड बढ़ती जा रही है। घड़ों के पानी से लोगों की प्यास तो बुझती है और इस पानी में से मिट्टी की महक भी आती है। घड़ों के पानी को आज भी शुद्ध माना जाता है। आज के समय में जहां हर घर में आरओ का पानी पिया जाता है, जिसमें से सारे मिनरल्स, कैल्शियम्स को निकाल दिया जाता है, नतीजा शरीर में मिनरल्स की कमी, जिस वजह से नए नए तरीके की बीमारी घर कर रही है। वही मिट्टी के घड़े वो सभी मिनरल्स को पूरा करते हैं और शरीर में इनकी कमी को पूरा करते हैं, जिसका लोगों को पता धीरे धीरे चल रहा है। इस वजह से अब लोगों का मिट्टी के बर्तनों की तरफ दिमाग डाइवर्ट हो रहा है। घड़ों के बिना कुम्हारों का कहना है कि पहले के मुकाबले आजकल लोग मिट्टी के घड़ों को ज़्यादा खरीद रहे हैं। लोगों को इसके फायदे का पता चल रहा है, इसलिए ज़्यादा खरीद रहे हैं। और गर्मी के चलते बिजली भी कम चल रही है, तो कहाँ से मिलेगा ठंडा पानी? पर घड़ों का पानी भरी धूप में भी ठंडा रहता है और सेहत के लिए काफ़ी फायदेमंद भी है। जो लोग घड़ों को खरीद रहे हैं उनका भी यही कहना है कि आरओ और बिजली की किल्लत दोनों से अच्छा है मिट्टी के घड़े और मिट्टी के बर्तन, जो आदमी को मिट्टी से जोड़ता है। मैंने एक मिट्टी का घड़ा भी लिया है और एक बोतल भी ली है, जो आजकल पानी की बोतल आ रही हैं। असल में क्या है कि हम काफ़ी टाइम से जैसे गांव में रहते हैं तो पानी पी रहे हैं नलके में। कुछ हमारे गांव में आरओ वाले आए, उन्होंने टेस्टिंग करी, वो कह के आपके गांव का पानी ख़राब हो चुका है, तो उन्होंने आरओ लगा दिया। आरओ लगाने के बाद हमने देखा कि हमारे जो बच्चों की और हमारी खुद पेट की हमेशा बीमारियाँ बढ़ी रहती थी। आरओ का पानी पीने के बाद भी हमारी प्यास भी नहीं बुझती थी, बड़ा पानी भी कड़वा सा और अजीब सा लगता था। तो हमें सलाह दी गई कि जो पानी घड़े का जो कच्ची मिट्टी के बने होते हैं, इनसे का पानी जो सेहत के लिए बहुत अच्छा रहेगा। तो मैंने डॉक्टरों से भी सलाह ली कि आरओ का पानी अच्छा है या ये घड़े का पानी ज़्यादा बेस्ट रहेगा। तो डॉक्टरों ने बताया कि आरओ का जो पानी होता है उसकी जो क्वालिटी होती है वो सारी टूट जाती है, बिल्कुल जो पानी हल्का हो जाता है। तो फिर मैंने सोचा कि क्यों ना फिर एक पानी का जो मटका है इसी को लिया जाए, और मैंने आज घड़ा लिया, मैं पानी पीऊँगा इसके जाके। कुदरत की देन है, हम इसमें पानी भरते हैं ऑटोमेटिक ही ठंडा करती है। ये प्राकृतिक देन है जिसको आजकल लोग बहुत कम से कम यूज़ करते हैं। आजकल लोग फ्रिज का पानी पसंद करते हैं। आरओ के पानी में और घड़े के पानी में बहुत डिफरेंस है। इसमें जो कैल्शियम जो होता है वो अपनी मात्रा में रहता है। आरओ का पानी जो होता है वो फिल्टर हो गया था, सारा उसका जो लोहा सब होता है वो जो बंद हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। उसका TDS वगैरह जो ये लोग नाप के डालते हैं उसमें आरओ को फिट करते हैं, उस तरीके से उसमें ख़त्म हो जाता है। इसमें आप डायरेक्ट पानी भरेंगे वो साफ सेफ रहेगा।